Hey champions, what's up with you? Thank you so much for tuning back into my channel. That is hashtag question, and I am your personal auxiliary, Vinay Panikkar. So, talking about today's video, in today's video, again, I have come up with a Marathi content. I'm thinking, why every time Marathi? Because I think that people think Marathi is a difficult language. Because I have seen that last year's statistics, the 2019 exam, the board exam, उसमें अप्रोक्सीमेटली 2 lakh to 2 lakh 50 thousand लोग से मराठी में फेल होते हैं. That's what made me to come up with you know मराठी वीडियो every time. So let's see कि मैं मराठी वीडियो में आज क्या देख के आ रहा हूँ आप लोगों के लिए. It is very simple concept. Stulvachan, rapid reading का part मैंने section आज के लिए वीडियो के लिए choose किया है. And मैंने rapid reading इसके लिए choose किया क्योंकि rapid reading will help you gain 6 marks. And वो किस तरीके से आपको गेन करना है, I'll let you know that. So basically there are 4 contents in Marathi ka Stulvachan. There are 4 chapters. Like the first chapter is Mote Ho Taslila Mulano, that is by Dr. Anil Kakodkar. And after that the second chapter is from the second part, that is Jata Astada. Again this is Stulvachan ka part that includes the writer Gurudev Rabindranath Tagore. Then again the third chapter is of Jagana Cactusta from Bhag 3. Vasant Shirwadkar is the lekhak. And again the fourth one is Vyupatti Kosh. I can't pronounce it properly. So it is a Stulvachan, there is no lekhak being mentioned over here. I do personally think so is it's what Dr. Homi Baba wala jo hai aur Jagna Cactusta jo hai wo important lessons hai. Guys, you should be definitely doing this 2 chapter for sure. And uske baad mein option mein third chapter kaun sa rakhna maano main Jata Astala. ये चैप्टर वापस से सूर्य और दिया के बारे में है. मैंने देखा ये चैप्टर को, मैंने इतना पढ़ा नहीं है, बट द 2 chapters विच विल बी थरोली प्रिपेयरिंग फॉर इज जगन कैक्टस्टा एंड मोटे हो तस्वीरा मुदानो. दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर विच विल डेफिनेटली हेल्प यू गेन दैट 6 important marks आउट ऑफ द Stulvachan. सो बिफोर वी स्टार्ट विद द वीडियो आई वुड लाइक टू टेल यू इज व्हेन यू आर गोइंग टू स्टडी Stulvachan, make sure that you are going to remind yourself every time when you are going to study this that you have to take care of 2 things, 2 talks. That is, one you should be prepared up with, you know, prastavana of all the lessons. That is 3 lessons which you are going to study for. The 2 is very important, and 1 if you want to, you can do it. Prastavana is very important. Prastavana is in the sense, aapko pehle briefing dena hai ki kaun se chapter se liya gaya hai ye question, iske lekhak kaun hai, एंड चैप्टर में किस बारे में बात की गई है. ओके, तो प्रस्तावना ये कैरी करता है, दैट कैरीज 1 mark. एंड आफ्टर दैट यू नो आप 2 mark का अपना कंटेंट लिखोगे, जो आपने आंसर जो क्वेश्चन पूछा उसका रिलेवेंट आंसर लिखोगे. एंड इस तरीके से आप 3 mark का आंसर लिखने वाले हो. ओके, सो मैंने जो चैप्टर चुना है Stulvachan में तुम लोग को पढ़ाने के लिए इज वेरी सिंपल चैप्टर, वो है मोटे हो तस्तेला मुलानो. अगेन दिस चैप्टर का मैं आपको थोड़ा सा समरी दू. इसमें बताया गया है कि यू नो इंस्पायरिंग स्टोरी दी गई है जिसमें डॉक्टर होमी बाबा जिसने बार्क जिन्होंने बार्क में काम किया था बाबा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में, वो ऑलरेडी एक साइंटिस्ट थे और इन्होंने अपना अपने एटॉमिक सेंटर के जो स्टूडेंट्स थे उनको हाईली इंस्पायर किया था. उसमें से एक जो थे वो लेखक भी थे. ओके, तो लेखक का नाम क्या है, डॉक्टर अनिल काकोड़कर. तो इन्होंने इस स्टोरी को ब्रीफिंग करके लिखा है एंड इन्होंने पूरा उसमें अपना कंटेंट बताया है. ओके, सो लेट्स सी दैट विच आंसर कुड कम इन एग्जाम, सो यू हैव टू गेट प्रिपेयर्ड फॉर इट, राइट. सो लेट मी गो टू दैट पेज, इवन यू ट्यून अप इनटू दैट पेज इन द मराठी टेक्स्ट बुक एंड लेट्स सी. See, if you will come on to the page number 16, you will find 4 questions over there. पहला तो है टिपा लिया, मतलब write a short note on it. First is Bark and second is Dr. Homi Baba. And the second question is sky is the limit. Explain it in your own words. ही परिस्थिति केवा निर्माण हो सकते थे पाटा से आधारित लिया. I do think so that इसमें से दोनों answer जो starting के 2 है वो बहुत important answer है. I personally feel so. I don't know it is or not.
यू हैव टू रेफर ऑल दी फोर आंसर्स इफ यू विश टू, बट ये दोनों आंसर आप डेफिनेटली करना. मैं आपको ये दोनों आंसर अभी समझाने वाला हूँ. मेक श्योर कि आप ये वीडियो को देखें लास्ट तक का, एंड आप ये जब मैं समझा रहा हूँ आपको तो आप एक एक बुलेट पॉइंट बना कर रख दीजिए कि मैंने ये आंसर में आपको क्या समझाया है. आई विल नॉट ओपनिंग यू टेक्स्ट बुक एंड आई विल बी एक्सप्लेनिंग यू, आई हैव प्रिपेयर्ड माई ओन नोट्स, सो आई विल बी जस्ट एक्सप्लेनिंग यू फ्रॉम दैट. आई होप दैट यू विल अंडरस्टैंड इट प्रॉपर्ली. So, I'm choosing first one is Dr. Homi Baba ka short note, okay? Dr. Homi Baba hai bhartate vishwavikyat anushastragya hote. To matlab kya, world famous scientist they call Dr. Homi Baba. After that, tyani bhartate anushanshodhanache paya ghatla. Matlab unhone bharat mein research karna chalu kiya of what of atomic energy. म्हणून त्यांचे नाव अनुसंशोधन केंद्राला दिले आहे. इसके लिए उनका नाम जो है ना वो रिसर्च सेंटर को दिया गया है, बार्क, BARC, बाबा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, ऐसा नाम दिया गया उनका. इज दैट क्लियर नाउ? नेक्स्ट इज त्यांचे व्यक्तिमत्व तरुण नवीन शास्त्रज्ञ पीढ़ीला स्फूर्तिदायक होते. मतलब उनका जो व्यक्तिमत्व था, उनका जो कैरेक्टर था, वो युद्ध के लिए बहुत ही इंस्पायरिंग था, बहुत ही स्फूर्तिदायक था, बहुत ही एनर्जेटिक था, ये पॉइंट बताया. लेखकाने त्यांचा बदल सांगितले एक आठवण आहे. लेखक को ना उन्होंने जो एक बात बोला था ना, उनको उस बात का एक आठवण उनके दिमाग में रह गई है. एक बात उनके दिमाग में रह गई है. किसके दिमाग में? लेखक के दिमाग में. किसकी बोली हुई बात? बाबा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के जहांगीर बाबा की बात. ओके, सो द टॉक इज लाइक दिस. लेखक जेव्हा ट्रेनिंग स्कूलला शिकत असताना तिथे होमी बाबा 3 साल वेळे आले होते. मतलब लेखक जब पढ़ रहे थे स्कूल में, रिसर्च सेंटर के स्कूल में, तो वहां पर 3-4 बार डॉक्टर होमी बाबा आए थे. मुलामुलींनो त्यांचे विचारले की आम्ही सर्वांना पुरेल इतका काम आहे का. तो उन्होंने जब वहां पर गए तो उन्होंने पूछा कि आप लोगों का काम कैसा चल रहा है. तो उन्होंने बोला, हैप्पीली उन्होंने बोला कि अच्छा चल रहा है. फिर उन्होंने वापस से क्वेश्चन पूछा. मुलींनी त्यांना विचारले की आम्ही सर्वांना पुरेल इतका काम आहे का. तो वापे जो स्टूडेंट्स जो प्रेझेंट थे, गर्ल स्टूडेंट्स और बॉय स्टूडेंट्स दोनों भी थे, तो उन्होंने पूछा उनको कि हम लोग जितना काम यहाँ पर है क्या हम लोग को जो पूर जाए. तो इसके रिप्लाई में डॉक्टर होमी बाबा ने क्या बोला उनको देखते हैं. तेव्हा बाबा म्हणाले की तुम्ही चिंता करू नका, तुम्ही सर्वजण संशोधन करत राहा, तुम्ही स्वतःचे काम निर्माण करा. तो बाबा ने क्या बोला कि आप उसकी चिंता मत करो, आप अपना रिसर्च करते रहो, आप अपना काम मत रोको, काय काम करायचे ते तुम्ही स्वतःचे ठरवा. बॉस ने सांगितले तेवढाच काम करायचे ही प्रवृत्ती चुकीची आहे. मतलब उन्होंने क्या बोला कि क्या काम करना है आपको, क्या रिसर्च आपको करनी है, वो आप खुद ही सोचो और उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करो. बॉस ने जितना बोला है, या तो आपके कैप्टन ने आपको जितना बोला है, या तो आपके लीडर ने आपको जितना बोला, उतना काम करो और इतना ही काम करते रहना. इट इज अ रॉन्ग थॉट और इट इज अ रॉन्ग माइंडसेट. ओके, तो उसके बाद में या उद्गारातून होमी बाबा यांचे संशोधनाच्या बाबतीत सकारात्मक दृष्टिकोन दिसून येते. तो ये यहाँ पे एंड लाइन है, यहाँ पे कंक्लूजन लाइन क्या बोल रहे हैं कि इससे पता चलता है कि संशोधन करने में डॉक्टर होमी बाबा की कितनी प्रवृत्ति रही है, कितनी उनकी जिज्ञासा शक्ति रही है, इसमें से ये बातों से दिख के आता है. तो इस तरीके से आपको आंसर लिखना है. मैं ये आंसर का मराठी का पूरा कंटेंट जो है, आंसर जो है, मैं लास्ट में इसका स्क्रीनशॉट बना के डालूंगा. तो आप वहां से स्क्रीनशॉट ले लीजिए एंड देन यू कैन रेफर दिस आंसर, राइट. एंड मैंने क्या बोला था आपको स्टार्टिंग में कि ये 2 मार्क का आंसर रहेगा जो आप लेने वाले. 1 मार्क का आपको प्रस्तावना लिखना कंपलसरी है. तो प्रस्तावना को इसका कैसे लिखेंगे आंसर का, आई विल टेल यू. प्रस्तावना को इस तरीके से लिखने का, वरिण प्रश्न पाठ्यपुस्तक से स्थूलवाचन डॉट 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 डाला है मैंने. मतलब आपको वहां पे स्थूलवाचन के पाठ का नाम लिखने का. ये पाठ का नाम क्या है? मोटे होत असणाऱ्या मुलांना. वरिण प्रश्न पाठ्यपुस्तकाचे मोटे होत असणाऱ्या मुलांना या हे पाठातून घेतले आहे. मतलब हे पाठ से लिया गया है. हे पाठाचे लेखक श्री अनिल क्या है, अनिल काकोडकर जी आहे. तो या पाठाचे लेखक श्री अनिल काकोडकर आहे. प्रस्तुत पाठात कोणतेही काम कमी दर्जाचे न मानता ते करायची सवय ठेवतील तर मोठे काम करताना अडचण येत नाहीत.
असा संदेश ते या पाठात देता। मतलब क्या, उन्होंने बोला है कि कोई भी काम को छोटा नहीं समझ के वो काम को अच्छे से एनर्जेटिकली स्फूर्तिदायक आपको करना है तो आपको काम करने में कोई भी अड़चनी आएगी नहीं, आपको आपसे कोई भी काम हो पाएगा। उन्होंने ऐसा मैसेज ये पार्ट के थ्रू दिया है। ओके, सो इज दैट क्लियर नाउ? आपको मैंने एक पार्ट बता दिया हो कि आपको डॉक्टर होमी बाबा वाला है तो आपको इस तरीके से लिखना है। गॉट दैट? अगर बार्क के बारे में भी आया तो भी आपको यही सेम चीज लिखना है और आपको थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। आप ये चैप्टर एक बार पढ़ लेंगे ना तो आपको मालूम पड़ेगा कि बार्क में किस तरीके से लिखना है। और इफ नॉट दैट, अगर आप सेम आंसर भी लिख के आएंगे यू विल डेफिनेटली गेट द कंटेंट मार्क्स। ओके, नाउ आफ्टर दिस द सेकेंड आंसर विच आई टोल्ड यू दैट आई टीच यू इज स्काई इज द लिमिट वाला आंसर, द सेकेंड क्वेश्चन विच इज देयर इन द टेक्स्ट बुक। So you guys have to go there and see what is the question. Sky is the limit, ही परिस्थिति केवल निर्माण हो सकते हैं ते पाठाचा आधार है बोला। Sky is the limit, डॉक्टर होमी बाबा जी ने बोला है। तो ये कैसे हो सकता है इसके ऊपर आप अपनी थोड़ी चर्चा कीजिए। तो वापस आपको क्या करना है, आंसर चालू करने के पहले आपको प्रस्तावना लिखने का, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज प्रस्तावना। वन मार्क्स फॉर श्योर यू विल गेट इफ यू राइट अ डीसेंट सूटेबल एंड इन गुड राइटिंग इवन इफ यू राइट यू विल डेफिनेटली गेट दिस वन मार्क। Then, yes, अभी क्या बोला था कि sky is the limit के ऊपर आपको कैसे पढ़ना है, कैसा लिखना है और कैसा समझना है, पहले वो देख लीजिए। डॉक्टर होमी बाबा यांचे मते स्वतः से काम निर्माण करने व काम खरावे हे स्वतः से खरावने या सकारात्मक विचार पत्रिकाने करायला। मतलब खुद का काम खुद ही देखो, खुद ही करो और खुद ही नवे नवे काम निकालो, ऐसा सकारात्मक ऐसा पॉजिटिव थॉट किसने दिया था? ऐसा पॉजिटिव थॉट डॉक्टर होमी बाबा ने दिया था। बॉस ने सांगितले तेवढेच काम करणे ही खोटी प्रवृत्ती आहे। मतलब बॉस ने जितना काम बोला है उतना ही काम करना ये जरा भी अच्छी बात नहीं। खोटी प्रवृत्ति मतलब क्या? बिना वजह का काम है, मतलब उसमें आप कुछ अपने अंदर कोई इनोवेशन नहीं ला पा रहे हो, कोई क्रिएटिवनेस नहीं ला पा रहे हो, क्योंकि आपको एक काम दिया गया बस आप उतना ही काम कर रहे हो तो ये अच्छी बात नहीं है। चिंता करीत न बसता कार्यरत व कार्य मग्न झाले की स्काय इज द लिमिट ही परिस्थिती निर्माण। मतलब कि आप चिंता नहीं करने का, आपको जो काम अगर आप समय पे करोगे आपको कभी भी चिंता होगी नहीं उस काम करने की। ओके, तो आप कभी भी कार्यरत नहीं कर पाओगे और कार्यरत करना कर पाओगे और कार्यमग्न हो पाओगे, समझे? और ऐसा जब होगा तो आपके लिए स्काई इज द लिमिट, स्काई इज द ओनली लास्ट ऑप्शन विच विल बी लेफ्ट फॉर यू इफ यू विल बी डूइंग योर वर्क विदाउट एनी सॉर्ट ऑफ प्रोक्रास्टिनेशन। मैं हमेशा आप लोगों को बोलता था, राइट? तो यहाँ पे डॉक्टर होमी बाबा ने भी बोला है कि प्रोकेस्टिनेशन करने की कोई जरूरत नहीं है। कोणतेही बोट कोणीतरी बोट पर चालवले मार्ग दाखवले ही स्थिती आरंभ ठीक आहे, परंतु शेवटी स्वतःचे मार्ग स्वतः शोधणे, ऊर्जा मिळवणे व कार्य सक्षम होणे हे ध्याय असावे। मतलब किसी ना को स्टार्टिंग में उंगली पकड़ के आपको चलना सिखाया या आपको आपके है ना काम में आपको थोड़ा कुछ स्टार्टिंग में बताया, तो हमेशा को उंगली पकड़ के ही नहीं चलने का है, आपको खुद का एक नवा रास्ता निर्माण करना होगा। मतलब कोई रास्ता अपना खुद का बनाना होगा, हमेशा उसी उंगली का सहारा लेने की जरूरत नहीं है। ओके, ऐसा मन में आपको निश्चय करके रखना है या लग स्काई इज द लिमिट ऐसे मत ले। और जब आप अपना रास्ता खुद से बनाओगे तो आपके लिए खुला आसमान ही एक लिमिट रहेगा, ऐसा आपको सोच आपके मन में बना के रखने का। तो इज दिस क्लियर नाउ गाइस? मैंने आपको दो आंसर समझाया, एक तो स्काई इज द लिमिट है और डॉक्टर होमी बाबा। आई डेफिनेटली थिंक सो फ्रॉम लाइक होल हार्टेडली आई एम टेलिंग यू दिस क्वेश्चन गोना बी कमिंग इन योर एग्जाम फॉर 3 मार्क्स एंड प्रस्तावना के साथ में अगर हमने 2 मार्क कंटेंट लिखा डेफिनेटली यू विल गेट 2 मार्क्स। सो यू विल हैव टू राइट इट इन अ वेरी गुड राइटिंग, ऐसा लगना चाहिए कि मस्का लगा के लिखा है आपने पेन के ऊपर, इतना मस्त तरीके से आना चाहिए आपका कंटेंट। ओके, मैं लास्ट में ये दोनों आंसर के ना इमेजेस बना के एटलीस्ट 5 सेकंड के लिए स्लाइड डाल दूंगा, तो आप जाके सिर्फ उसका स्क्रीनशॉट लेके रख देना और फिर आप उसके बारे में उसका आंसर लिख देना। मैं सेम प्रस्तावना का भी क्या करूंगा, स्क्रीनशॉट लेके रख दूंगा, नहीं स्लाइड डाल दूंगा, आप स्क्रीनशॉट लेके रख देना। ओके, तो प्रस्तावना विद दिस आंसर दैट विल बी गिविंग यू 3 मार्क्स, इज दैट क्लियर? नाउ डू वन थिंग, वन सिंपल थिंग, आप जाके सारे चैंपियंस को बता दो कि मैंने ये एकदम सिंपल डीसेंट वीडियो डाला है, आप जाके देखिए इस यूट्यूब पे, आप उन लोगों को बोलिए। ओके,
Tell them to follow #vision. Tell them to subscribe. You do share with your friend. Do comment down and let me know what is the video all about? How is it going? Do you understand it or not? Or what sort of video should I create in future that I should definitely come to know that I'm not teaching to dead bodies and I'm teaching to living people, that they should respond and react for my videos at least. Okay, so do share it with your friends, do like, do share, do subscribe. And thank you so much for watching the video once again. Until we meet, all the best.